लक्ष्मी क्या हो गया? देखिए हम लक्ष्मी को डॉक्टर के पास लेके आए हैं। इसको पॉटी और वॉमिटिंग हो रहा है बहुत ज़्यादा कल रात से ही, तो हमें डॉक्टर के पास लेके आना पड़ा। मे भी शायद इसको पार्वो है, तो अभी हम देखते हैं, डॉक्टर चेकअप करते हैं क्या होता है, उसके बाद अपडेट देते हैं आप लोगों को। लक्ष्मी पूरी डरी हुई है, सहमी हुई है, मेरे से गुस्सा हो गई है कि क्यों लेके आया है इसको। अब